ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭ ଦିନ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି ଆସ ପ୍ରଥମେ ଆମେ ପୂର୍ବ କ୍ଲାସରେ କ'ଣ ଶିଖିଥିଲେ ତାହାର ଅଭ୍ୟାସ କରିନେବା। ତୁମେ କହିପାରିବ ଆମେ ଫାଇଣ୍ଡ ଏଣ୍ଡ ରିପ୍ଲେସର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରୁ ଏବଂ ଏହା ପାଇଁ ସର୍ଟକଟ୍ କମାଣ୍ଡ କ'ଣ ଅଟେ। ଫାଇଣ୍ଡ ଏଣ୍ଡ ରିପ୍ଲେସ ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ତୁମର ଟେକ୍ସଟରେ ଯେକୌଣସି ଶବ୍ଦକୁ ଖୋଜିପାରିବ ଏବଂ ସେହି ଶବ୍ଦକୁ ତୁମର ଇଚ୍ଛା ଅନୁସାରେ ରିପ୍ଲେସ କରିପାରିବ। ଫାଇଣ୍ଡ ଏଣ୍ଡ ରିପ୍ଲେସ ପାଇଁ ସର୍ଟକଟ୍ କମାଣ୍ଡ ହେଉଛି କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ପ୍ଲସ୍ ଏଫ୍ ବଟନ। ତୁମେ କହିପାରିବ କଟ୍ ଏବଂ କପି ମଧ୍ୟରେ ପାର୍ଥକ୍ୟ କ'ଣ ଅଟେ ଏବଂ ଏହା ପାଇଁ ସର୍ଟକଟ୍ କମାଣ୍ଡ ଗୁଡ଼ିକ କ'ଣ ଅଟେ। କଟ୍ର ସାହାଯ୍ୟରେ ତୁମେ କୌଣସି ଶବ୍ଦ କିମ୍ବା ଅବଜେକ୍ଟକୁ ଯେଉଁ ଜାଗାରେ ତୁମେ ତାହାକୁ ଚାହୁଁନାହଁ ସେଠାରୁ ହଟାଇ ପାରିବ। ସେହିପରି କପିର ସାହାଯ୍ୟରେ ତୁମେ ୱାର୍ଡ କିମ୍ବା ଅବଜେକ୍ଟକୁ ଯେଉଁଠାରେ ତାହା ଅଛି ସେହି ଜାଗାରୁ କପି କରିପାରିବ ଏବଂ ତୁମେ ତାହାର ଅବିକଳ ନକଲ ପାଇବା ପାଇଁ ତୁମକୁ ସେଠାରେ ପେଷ୍ଟ କରିବାକୁ ହେବ ଯେଉଁ ଜାଗାରେ ତୁମେ ଚାହୁଁଛ। କଟ୍ ପାଇଁ ସର୍ଟକଟ୍ କମାଣ୍ଡ ହେଉଛି କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ପ୍ଲସ୍ ଏକ୍ସ ବଟନ ଏବଂ କପି ପାଇଁ ସର୍ଟକଟ୍ କମାଣ୍ଡ ହେଉଛି କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ପ୍ଲସ୍ ସି ବଟନ। ତୁମେ କହିପାରିବ ଆମେ ଡିଲିଟ୍ ସେଲ୍ କ'ଣ ପାଇଁ ବ୍ୟବହାର କରୁ। ଡିଲିଟ୍ ସେଲ୍ ସାହାଯ୍ୟରେ ତୁମେ ସେଲ୍କୁ ଡିଲିଟ୍ କରିପାରିବ ଯାହାକୁ ତୁମେ ଡିଲିଟ୍ କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛ। କ'ଣ ତୁମେ ଜାଣିଛ ଆମେ ସିଟ୍ ଅପ୍ସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରୁ। ସିଟ୍ ଅପ୍ସନ୍ ସାହାଯ୍ୟରେ ତୁମେ ତୁମର ସିଟ୍କୁ ମୁଭ୍ କରିପାରିବ କିମ୍ବା ସ୍ଥାନାନ୍ତରଣ କରିପାରିବ କିମ୍ବା ସିଟ୍କୁ ଇନସର୍ଟ କରିପାରିବ କିମ୍ବା ଡିଲିଟ୍ ମଧ୍ୟ କରିପାରିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ତୁମର କମ୍ପ୍ୟୁଟରକୁ ସ୍ୱିଚ୍ ଅନ୍ କର ଏବଂ ତୁମକୁ କୁହାଯାଇଥିବା ମାଧ୍ୟମ ଦ୍ୱାରା ତୁମର ଫାଇଲ୍କୁ ଓପନ୍ କର। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖିବା ଆଜି ଆମେ କ'ଣ ଶିଖିବା। ପ୍ରଥମେ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ଗୋଟିଏ ଟେବୁଲ ତିଆରି କରିବ। ଏହାପରେ ତୁମେ ଫର୍ମାଟିଂ ଟୁଲ୍ ବାର୍ର କିଛି ଅପ୍ସନ୍ ବିଷୟରେ ଶିଖିବ ଯେମିତିକି ଫଣ୍ଟ ନେମ୍, ଫଣ୍ଟ ସାଇଜ୍, ବୋଲ୍ଡ, ଇଟାଲିକ୍, ଅଣ୍ଡରଲାଇନ୍, ଆଲାଇନମେଣ୍ଟ, ନମ୍ବର ଫର୍ମାଟିଂ, ବର୍ଡର, ବ୍ୟାକଗ୍ରାଉଣ୍ଡ କଲର୍ ଏବଂ ଫଣ୍ଟ କଲର୍। ତାପରେ ତୁମେ ସମ୍, ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଏ, ସବଟ୍ରାକ୍ଟ ଏବଂ ଡିଭିଜନର ବ୍ୟବହାର ବିଷୟରେ ଅଭ୍ୟାସ କରିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ତୁମକୁ ଦେଖାଯାଇଥିବା ଭଳି ଗୋଟିଏ ଟେବୁଲ ତିଆରି କର। ତୁମେ ତୁମର ଇଚ୍ଛା ଅନୁସାରେ ଗୋଟିଏ ଟେବୁଲ ମଧ୍ୟ ତିଆରି କରିପାରିବ। ତୁମେ କହିପାରିବ ଆମେ ଫଣ୍ଟ ନେମ୍ର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରୁ। ଫଣ୍ଟ ନେମ୍ର ସାହାଯ୍ୟରେ ତୁମେ ତୁମର ଟେକ୍ସଟ କିମ୍ବା ନମ୍ବରର ଷ୍ଟାଇଲକୁ ବଦଳାଇ ପାରିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ତୁମର ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଟେବୁଲରେ ଫଣ୍ଟ ଷ୍ଟାଇଲକୁ କିପରି ବ୍ୟବହାର କରିବ ଦେଖାଅ। ଯଦି ତୁମକୁ କିଛି ଅସୁବିଧା ହେଉଛି ତେବେ ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖ ଏବଂ ସେଥିରୁ ଶିଖ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଫଣ୍ଟ ନେମ୍ ଅର୍ଥାତ୍ ଫଣ୍ଟ ଷ୍ଟାଇଲର ବ୍ୟବହାର କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ତୁମେ ଡାଟା ଗୁଡ଼ିକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଛି। ଏହିଭଳି ଭାବରେ ତୁମେ ସ୍ପ୍ରେଡ୍ ସିଟ୍ରେ ଡାଟା ଗୁଡ଼ିକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର
तापरे तुम्हारो कर्सर को फॉन्ट नेम पाखरे थिबा ड्रॉप डाउन आइकन पाखो को नै गोटे थरो क्लिक कर। एहिठार तुम्हें देखि पारिबो विभिन्न प्रकार स्टाइल गुड़िक रही। तुम्हें स्क्रॉल बार को व्यवहार कर एहिठारु जेकोणसी गोटे स्टाइल को सिलेक्ट कर। एहा द्वारा तुम्हें देखि पारिबो तुम्हें सिलेक्ट करथिबा तुम्हारो डाटा गुड़िकर फॉन्ट स्टाइल चेंज हो जाइछि। एबे एतरे पुनर्बार परिवर्तन पाई एहा को पुनर्बार सिलेक्ट कर जो भली वीडियो रे देखा जाइछि एवं ता परे पुनर्बार फॉन्ट नेम पाखरे थिबा ड्रॉप डाउन आइकन को क्लिक कर। ता परे एठारु आउ गुटे स्टाइल को सिलेक्ट कर। एबे देखि पारिबो तुम्हें सिलेक्ट करथिबा स्टाइल अनुजाई तुम्हारो फॉन्ट स्टाइल चेंज हो जाइछि। सही भली पुनर्बार एहा को सिलेक्ट कर एवं पुनर्बार फॉन्ट नेम को जाई आउ गुटे स्टाइल को सिलेक्ट कर। एबे तुम्हें सिलेक्ट करथिबा स्टाइल अनुजाई तुम्हारो फॉन्ट स्टाइल चेंज हो जाइथिबार तुम्हें देखि पारिबो जो भली वीडियो रे देखा जाइछि। एही भली भाबरे तुम्हें फॉन्ट नेम रो व्यवहार करि परिबो। ता परे तुम्हें समस्ते फॉन्ट साइज विषय रे सिखिबो। तुम्हें कहि परिबो आमे फॉन्ट साइज रो व्यवहार काहे कि करू। फॉन्ट साइज रो सहाय्य रे तुम्हें तुम्हारो टेक्स्ट किंबा नंबर रो साइज को बढ़ाई परिबो किंबा कमाई परिबो। एबे जाओ एवं तुम्हारो फॉन्ट रो साइज को किपरि बढ़ाइबो ताहा देखाओ। जदि तुमको किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो को देखो एवं सेथिरु सिखो। एबे फॉन्ट साइज ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे वीडियो रे देखा जाइथिया भली तुम्हारो स्प्रेडशीट रे डाटा गुड़ी को सिलेक्ट करो। एहा परे तुम्हारो कर्सर को फॉन्ट साइज पाखर थिबा ड्रॉप डाउन आइकन पाख को नै गोटे थर क्लिक कर। तुम्हें देखि परिबो सेठरे विभिन्न प्रकार साइज रहिछि। तुम्हें स्क्रॉल बार को व्यवहार करी एहिठारु जे कोनसी गोटे साइज को बाछि परिबो जे भली वीडियो रे देखा जाइछि एवं एहा को सिलेक्ट कर। तुम्हें देखि परिबो तुम्हें सिलेक्ट करथिबा साइज अनुजाई तुम्हार डाटा गुड़िकर साइज बढ़ी जाइछि जो भली वीडियो रे देखि पारु छो। एही भली भाबरे तुम्हें फॉन्ट साइज ऑप्शन रो व्यवहार करि परिबो। वर्तमान तुम्हें बोल्ड इटालिक एवं अंडरलाइन रो व्यवहार विषय रे सिखिबो। तुम्हें कहि परिबो आमे बोल्ड रो व्यवहार काहे कि करू। बोल्ड सहाय्य रे तुम्हें तुम्हारो टेक्स्ट किंबा नंबर को बोल्ड करि परिबो अर्थात मोटा एवं गाढ़ा करि परिबो। एबे आगो को जाओ एवं तुम्हें तुम्हारो टेबल रो हेडिंग को किपरि बोल्ड करिबो देखाओ। जदि तुमको किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो को देखो एवं सीख। एबे बोल्ड ऑप्शन रो व्यवहार करिवा पई प्रथमे वीडियो रे देखा जाइथियो भली तुम्हें तुम्हारो डाटा गुड़ी करो हेडिंग को सिलेक्ट करो जो भली वीडियो रे देखा जाइछि। एही भली भाबरे हेडिंग गुड़ी को सिलेक्ट करो। एहा परे तुम्हारो कर्सर को फॉर्मेटिंग बार रे थिबा बोल्ड ऑप्शन पाख को नै गोटे थर क्लिक कर। एबे तुम्हें एठारे कौनसी परिवर्तन देखि पारु नहो जेहेतु तुम्हारो टेक्स्ट गुड़िक पूर्वर बोल्ड अवस्था अछि किंतु एही परि माध्यम रे तुम्हें तुम्हारो टेक्स्ट को बोल्ड करि परिबो जे भली वीडियो रे देखा जाइछि। तुम्हें कहि परिबो आमे इटालिक रो व्यवहार काहे कि करू।
इटालिक रो व्यवहार द्वारा तुम्हें तुमर टेक्स्ट किंबा नंबर गुड़ी को बंका करी परिबो अर्थात इटालिक करी परिबो। वर्तमान तुम्हें समस्ते सबु नाम गुड़ी को किपरी इटालिक करिबो देखाओ। जदि किछु असुविधा होउछि तेबे एही वीडियो को देख एवं सेथिरु सीख। वर्तमान इटालिक ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे वीडियो रे देखा जायथियो भली तुमे प्रथम कॉलम टी को सिलेक्ट करो अर्थात आइटम गुड़ी को सिलेक्ट करो जो भली वीडियो रे देखा जायछि। एहा परे तुमरो कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेटिंग बारे थिबा इटालिक ऑप्शन पाख को नै गोटिए थर क्लिक करो जो भली वीडियो रे देखा जायछि। एथिपाई तुम्हें शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस आई मध्य व्यवहार करि परिबो। एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो तुम्हारा टेक्स्ट गुड़िक इटालिक होई जाइछि अर्थात बंका होई जाइछि। एही परि भाबरे तुम्हें इटालिक ऑप्शन रो व्यवहार करि परिबो। तुम्हें कहि परिबो आमे अंडरलाइन रो व्यवहार काहे कि करू। अंडरलाइन रो सहाय्य रे तुम्हें कौनसी टेक्स्ट किंबा नंबर तले अंडरलाइन अर्थात गारो देई परिबो। वर्तमान तुम्हें समस्ते टेबल रो हेडिंग को किपरी अंडरलाइन करिबो देखाओ। जदि किछि असुविधा होउछि तेबे एही वीडियो को देखि सीख। वर्तमान अंडरलाइन ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुमर डाटा रो हेडिंग गुड़ी को सिलेक्ट करो जो भली वीडियो रे देखा जायछि। एहा परे तुमर कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेटिंग बारे थिबा यू लेखा जायथिबा अंडरलाइन ऑप्शन पाख को नै गोटिए थर क्लिक करो। एहा द्वारा तुमे देखि परिबो तुमर हेडिंग गुड़ी को अंडरलाइन होई जायछि अर्थात एहार तले गारो आसी जायछि जो भली तुमे वीडियो रे देखि पारुछो। एही भली भाबरे तुमे अंडरलाइन ऑप्शन रो व्यवहार करि परिबो। वर्तमान तुमे समस्ते अलाइनमेंट ऑप्शन विषय रे सिखिबो। कोन तुमे जानिछो अलाइनमेंट केते प्रकार रो अछि। अलाइनमेंट चारि प्रकार रो अटे लेफ्ट अलाइनमेंट राइट अलाइनमेंट सेंटर अलाइनमेंट एवं जस्टिफाई अलाइनमेंट। तुम्हें अलाइनमेंट विषय रे आगरु सीखि सारिछ। अलाइनमेंट करिबा पई तुम्हें शॉर्टकट मेथड मध्य व्यवहार करि परिबो। लेफ्ट अलाइनमेंट पई तुम्हें कंट्रोल प्लस एल बटन रो व्यवहार करिबो। राइट अलाइनमेंट पई तुम्हें कंट्रोल प्लस आर रो व्यवहार करिबो। सेंटर अलाइनमेंट पई तुम्हें कंट्रोल प्लस ई बटन रो व्यवहार करिबो। सही परी जस्टिफाई अलाइनमेंट पई तुम्हें कंट्रोल प्लस जे बटन रो व्यवहार करिबो। कौन तुम्हें जानिछो जेतेबेले तुम्हें स्प्रेडशीट रे टाइप करो सेतेबेले टेक्स्ट पई एवं नंबर गुड़िक पई क्यों क्यों अलाइनमेंट गुड़िक पूर्वरु सिलेक्ट होई रही थाए। जेते बड़े तुम्हें स्प्रेडशीट रे टाइप करो सेते बड़े टेक्स्ट पई लेफ्ट अलाइनमेंट पूर्वरु सिलेक्ट होई रही थाए एवं नंबर पई राइट अलाइनमेंट पूर्वरु सिलेक्ट होई रही थाए। वर्तमान तुम्हें समस्ते अलाइनमेंट ऑप्शन रो व्यवहार करी टेबल रो हेडिंग को सेंटर को किपरी आनिबो देखाओ। जदि तुमको यह करिबा पई किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो रो सहाय्य नियो। एबे सेंटर अलाइनमेंट ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुम्हें तुमर डाटा रो हेडिंग गुड़ी को सिलेक्ट करो जो भली वीडियो रे देखा जायछि
एबे एहाकु सेंटर अलाइनमेंट करिवा पई तुमे एहाकु फॉर्मेटिंग बार रु जाई करि परिबो जे भली वीडियो रे देखि पारछो एठारु अलाइनमेंट ऑप्शन को जाई तुमे करि परिबो किंबा डाहाण पाखरे थिबा टूल बार रु एठारु तुमे सेंटर अलाइनमेंट उपरे क्लिक करी तुम्हारा टेक्स्ट गुड़ी को सेंटर को अर्थात मझी को आनी परिबो जेउ भली तुमे वीडियो रे देखि पारुछो एही भली भाबरे तुमे सेंटर अलाइनमेंट ऑप्शन को व्यवहार करि परिबो। वर्तमान तुमे समस्ते नामर कलम रे राइट अलाइनमेंट एवं नंबर रे तुमे लेफ्ट अलाइनमेंट किपरि करिबो देखाओ। जदि तुमको एहा करिबा पई किछि असुविधा हेउछि तेबे एही भिडियोर साहाज्य नियो। वर्तमान तुमर डाटा गुड़िक तुमे देखि पारिबो एहिठारे कलम ए रे टेक्स्ट गुड़िक पूर्वरु लेफ्ट अलाइनमेंट होइ रहिछि एवं नंबर गुड़िक राइट अलाइनमेंट होइ रहिछि। एबे आमे टेक्स्ट गुड़िक राइट अलाइनमेंट करिबा एथिपई प्रथमे एहाकु वीडियो रे देखा जाइथियो भली सिलेक्ट कर तापरे तुमर कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेटिंग बार को नहीं राइट अलाइनमेंट ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक कर किंबा तुम्हें शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस आर मध्य व्यवहार करि परिबो। एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो आइटम गुड़िकर नाम गुड़िक राइट अलाइनमेंट हो जाइछि अर्थात डाहाण पाख को आसी जाइछि। एबे नंबर गुड़ी को सिलेक्ट कर जो भली वीडियो रे देखा जाइछि। एबे एहा को लेफ्ट अलाइनमेंट करिया पई अलाइनमेंट ऑप्शन को जाई लेफ्ट अलाइनमेंट ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक कर। एहा द्वारा तुम्हें देखि पारिबो तुम्हार नंबर गुड़िक बाम पाख को आसी जाइछि अर्थात लेफ्ट अलाइनमेंट हो जाइछि। आसो वर्तमान नंबर फॉर्मेटिंग विषय रे सिखिबा। तुमे कहि परिबो आमे नंबर फॉर्मेटिंग रो व्यवहार काहि की करू। नंबर फॉर्मेटिंग सहाय्य रे तुमे नंबर गुड़ी करो फॉर्मेटिंग चेंज करि परिबो। तुमे स्टैंडर्ड नंबर को डेसिमल परसेंटेज रे कन्वर्ट करि परिबो एवं नंबर रो आगरे कौनसी कंट्री किंबा देशर करेन्सी लगाई पारिबो। नंबरिंग फॉर्मेटिंग विषय रे अधिक सिखिबा पई एही वीडियो को देखो। वर्तमान नंबर फॉर्मेटिंग ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई तुमे इठार देखि पारिबो विभिन्न प्रकार फॉर्मेटिंग रहिछि करेन्सी परसेंटेज स्टैंडर्ड एवं डेसिमल एवं एठारे डिलीट डेसिमल प्लेस एठारे विभिन्न प्रकार ऑप्शन रही। एबे प्रथमे आमे एठारे नंबर को सिलेक्ट करिबा जो भली वीडियो रे देखा जाइछि एठारे सी कॉलम रो नंबर गुड़ी को सिलेक्ट करिबा। एहा परे तुम्हारो कर्सर को नहीं एबे डेसिमल ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक कर। एबे तुम्हें देखि पारिबो डेसिमल ले गोटे जीरो आसी जाइछि एवं आउ थरे क्लिक कले तुम्हें देखि पारिबो पॉइंट परे दुईटी जीरो आसी जाइछि। एही परि भाबरे तुम्हें डेसिमल ऑप्शन रो व्यवहार करि पारिबो। सेही परि पुनर्बार नंबर गुड़ी को आउ थरे सिलेक्ट कर एवं एबे नंबर फॉर्मेटिंग ऑप्शन को पुनर्बार जाओ जो भली वीडियो रे देखा जाइछि एवं जदि एथिरे तुम्हें करेन्सी लगेया पई चाहिबो तेबे करेन्सी उपरे क्लिक कले तुम्हें देखि पारिबो नंबर पूर्वरु करेन्सी रो सिंबल आसी जाइछि जेपर कि वर्तमान एठारे डॉलर सिंबल आसी जाइछि। एबे सेही परि अन्य फॉर्मेटिंग पई पुनर्बार नंबर गुड़ी को सिलेक्ट कर एवं पुनर्बार नंबर फॉर्मेटिंग ऑप्शन को जाई एठारे परसेंटेज ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक कर। एहा द्वारा तुम्हें देखि पारिबो तुम्हार नंबर गुड़िक परसेंट रे आसी जाइछि। एबे सेही परि जदि एथिरे अन्य कोनोसी परिवर्तन करिया पई चाहिबो
एबे स्टैंडर्ड ऑप्शन ऊपर क्लिक कले तुम्हे देखि परिबो नंबर उड़ का पूर्व परि स्टैंडर्ड ऑप्शन को आसी जाई छी जे भले वीडियो रे देखि पारु छो। एबे तुम्हे अभ्यास पई आउ थरे इठारे तुम्हे नंबर उड़ को सिलेक्ट करि परिबो जे भले वीडियो रे देखा जाई छी एवं ता परे इठारे डेसिमल ऑप्शन को जाई गोटे थरो क्लिक करो एवं पुनर्बार आउ थरे क्लिक करो तुम्हें देखी परिबो डेसिमल ले आसी जाई छी 2 टी 0। एबे जदि तुम्हें डिलीट डेसिमल ऊपर क्लिक करू छो तुम्हें देखी परिबो डेसिमल उड़ी को हटी जाऊ छी एवं यह पुनर्बार पूर्व अवस्था को आसी जाऊ छी एवं स्टैंडर्ड ऑप्शन ऊपर को आसी क्लिक कले तुम नंबर उड़ी को स्टैंडर्ड ऑप्शन को आसी जिवो। तापरे तुम्हें बॉर्डर विषय रे सिखिबो तुम्हें जानी छो आमे क्याल्क रे बॉर्डर काही की व्यवहार करू बॉर्डर ऑप्शन रो व्यवहार करी तुम्हें तुम्हारा टेक्स्ट किंबा डाटा रो चारि पाखरे गारो देई परिबो जहा द्वारा सही लाइन गुड़ी को तुम्हारा टेक्स्ट किंबा डाटा रो बाउंड्री होई जाय थाए। एबे आसो एही वीडियो सहाय्य रे बॉर्डर विषय रे अधिक सिखिबा। एबे बॉर्डर ऑप्शन रो व्यवहार करिवा पई प्रथमे तुमे जेउथिरे बॉर्डर देबा पई चाहुछो ताकु प्रथमे सिलेक्ट करो। एबे वीडियो रे देखा जैथिया बळी प्रथम सेल टिकु सिलेक्ट करो तापरे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर कु फॉर्मेटिंग बार रे थिबा बॉर्डर ऑप्शन पाखर थिबा ड्रॉप डाउन आइकन पाख कु नै गटिए थरो क्लिक करो। एहा द्वारा तुम आगर गोटे बॉक्स ओपन हेबो जेउथिरे तुमे देखि परिबो विभिन्न प्रकार बॉर्डर रहिछि एहिठारे गोटे ऑप्शन को सिलेक्ट करो एठारे द्वितीय ऑप्शन टी को सिलेक्ट करो एथे तुम्हें देखि परिबो तुम्हें सिलेक्ट करथिबा सेल रो बाम पाखरे गोटे बॉर्डर आसी जाइछि जों भली वीडियो रे तुम्हें देखि पारु छो। एबे तुम्हें संपूर्ण डाटा को सिलेक्ट करो वीडियो रे देखा जाइथिया भली एबली भाबरे संपूर्ण डाटा को सिलेक्ट करो एहा परे पुनर्बार बॉर्डर ऑप्शन को जाओ एवं एठारे एही ऑप्शन टी को सिलेक्ट करो डाटा गुड़ी को मझिरे गारो देवा पई। एबे तुम्हें देखि परिबो तुम्हारा डाटा गुड़ी को मझिरे गारो आसी जाइछि जे भली तुम्हें वीडियो रे देखि पारुछो एबली भाबरे बॉर्डर आसी जाइछि। एबे पुनर्बार तुम्हें डाटा गुड़ी को संपूर्ण सिलेक्ट करो एवं ता परे आउ थरे बॉर्डर ऑप्शन को जाओ एवं एठारे तुम्हें चारि पाखरे बॉर्डर देबा पई एठारे एही ऑप्शन टी को सिलेक्ट करो जे भले वीडियो रे देखा जाइछि एवं गोटे थरो क्लिक करो एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो सेल रो चारि पाखरे बॉर्डर आसी जाइछि जे भले तुम्हें वीडियो रे देखि परुछो। आसो वर्तमान बैकग्राउंड कलर ऑप्शन विषय रे सिखिबा तुम्हें कहि परिबो बैकग्राउंड कलर द्वारा कौन होई थाए बैकग्राउंड कलर ऑप्शन रो व्यवहार द्वारा तुम्हें तुम्हारा टेक्स्ट किंबा नंबर रो बैकग्राउंड रे कलर देई परिबो तुम्हें समस्ते जाओ एवं तुम्हारा टेबल रो हेडिंग रो बैकग्राउंड कलर को किपरी बदलाइबो देखाओ। जदि तुमको किछि असुविधा होउछि तेबे एही वीडियो को देख एवं सेथिरु सिख। वर्तमान बैकग्राउंड ऑप्शन रो व्यवहार करिवा पई प्रथमे वीडियो रे देखा जाइथिया भली तुम डाटा रो हेडिंग गुडी को सिलेक्ट करो एहा परे फॉर्मेटिंग बार को तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर नै बैकग्राउंड ऑप्शन उपरे कोटे थरो क्लिक करो एठारे तुम्हें देखि परिबो विभिन्न प्रकार कलर रो ऑप्शन रहिछि तुम्हें तुम इच्छा मुताबिक एठारो जे कोनसी गोटे कलर को बाछ एवं ताकु गोटे थरो क्लिक करो एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो तुम्हें सिलेक्ट करथिबा कलर अनुजाई हेडिंग रो बैकग्राउंड रे कलर आसी जाइछि एही भली भाबरे बैकग्राउंड कलर रो व्यवहार करि परिबो। वर्तमान
तुम्हें फॉन्ट कलर विषय शिखिब। तुम्हें कहीपर आम फॉन्ट कलर व्यवहार काहीकि करू। फॉन्ट कलर साहाज्य रे तुम्हें फॉन्ट रो कलर को चेंज करी परिबो। एबे तुम्हें नामर कलम रे फॉन्ट रो कलर को किपरि बदलाइबो देखाओ। जदि किछि असुविधा होउछि तेबे एही वीडियो को देख एवं सेथिरु सिखो। वर्तमान फॉन्ट कलर ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुम्हें वीडियो रे देखा जाइथियो भली आइटम नाम गुड़ी को सिलेक्ट कर प्रथम कलम रे। एहा परे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेटिंग बार रे थिबा फॉन्ट कलर ऑप्शन पाखरे थिबा ड्रॉप डाउन आइकन पाखो को नहीं गोटे थर क्लिक कर। एहा द्वारा तुम्हें देखी पारिबो तुम आगरे विभिन्न प्रकार कलर ऑप्शन आसी जिवो। एहिठारु तुम्हें तुम्हारा इच्छा मुताबिक जेकोणसी गोटे कलर को बाछ जो भाई वीडियो रे वर्तमान ये कलर को बछा जाए गोटे थर क्लिक कर। या द्वारा तुम्हें देखिपार तुम्हें सिलेक्ट कर कलर अनुजाई तुम टेक्स्ट रो कलर गुड़िक बदली जा। वर्तमान जाओ एवं सम मल्टीप्लाय सबट्राक्ट एवं डिविजन फर्मूला गुड़िकर अभ्यास कर। पुनर्बार जदि किछि असुविधा होउछि तेबे एही वीडियो को देख। वर्तमान फॉर्मूला गुड़िकर अभ्यास करिबा पई एबे वीडियो रे देखा जाइथियो भली प्रथमे एहिठारे डी कलम रे जेहेतु वर्तमान आमे एहिठारे आमे प्रोडक्ट बाहर करिबा अर्थात गुणन गुड़िक बाहर करिबा। एठारे अमाउंट लेख कारण एठारे प्राइस रही तो एठारे टोटल अमाउंट लेख तेबे एठारे टोटल अमाउंट लेख जो भली वीडियो रे देखा जाइछि ए भली बाबे। एबे तुम्हें ए सेल गुड़ी करो और किंबा कॉलम गुड़ी करो साइज को बढ़िया पई तुम्हें एठारे क्लिक कर यार साइज को ठीक करि परिबो। एबे एठारे डी वन कॉलम रे तुम्हें टाइप करो इक्वल टू जो भाई वीडियो रे देखा इठारे इक्वल टू सिंबल दियो तापर इठारे टाइप करो प्रोडक्ट। या परे शिफ्ट एवं नाइन बटन प्रेस करी तुम्हें ब्रैकेट आरंभ करो एवं तापर जो दुईट को तुम्हें गुणिया चाहछ जो भाई कि वर्तमान क्वांटिटी और प्राइस को गुणिया चाहछ तेणु तुम्हें क्वांटिटी को सिलेक्ट कर एवं यहाँ प्राइस पर्यंत सिलेक्ट कर। या परे शिफ्ट एवं जीरो बटन को प्रेस करी ब्रैकेट को शेष कर। या परे गोटे थर एंटर बटन को प्रेस कर। यह द्वारा तुम्हें देखिपर ये टोटल अमाउंट आसी जाइए। एबे डी वन सेल को गोटे थर क्लिक कर एवं यही तुम कर्सर किंबा पॉइंटर को रख। ये प्लस चिन्ह आसला तुम्हें बाम बटन को दबाए रखी तल को टाण जो भाई वीडियो रे देखा जाइछि। यह द्वारा अन्य सेल गुड़ी करे मध्य टोटल अमाउंट आसी जिवो। वर्तमान एठारे हमें सम फॉर्मूला रो अभ्यास करिबा पई एठारे तुम्हें टाइप करि परिबो तुम्हें केतोटी आइटम अछि टोटल आइटम एठे टाइप करी क्वांटिटी रो सम बाहर करि परिबा हमें जो भाई वीडियो रे देखा जाइछि। एठारे तुम्हें टोटल आइटम टाइप कर ए भली भाबरे। तापरे क्वांटिटी कॉलम को आसी एठारे तुम्हें सम बाहर करिबा पई अर्थात मिसाइबा पई समान चिन्ह दियो तापरे एस यू एम टाइप कर। या परे शिफ्ट एवं नाइन बटन को प्रेस करी तुम्हें ब्रैकेट आरंभ कर जो भाई वीडियो रे देखा जाइछि। या परे क्वांटिटी रो सबु नंबर गुड़ी को मिसाइबा पई एठारे सबु गुड़ी को सिलेक्ट कर जो भाई वीडियो रे देखा जाइछि। बाम बटन को दबाए रखी सबु गुड़ी को सिलेक्ट कर।
तापरे शिफ्ट एवं जीरो बटन को प्रेस करी तुम्हें ब्रैकेट को शेष कर एवं तापरे गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। यह द्वारा एठारे टोटल क्वांटिटी आसी जीवो एई भाबरे तुम्हें मिसाई पारिबो नंबर गुड़ी को। वर्तमान आमे एठारे डिविजन अर्थात हरणार प्रैक्टिस करिबा एथिपई तुम्हें ई कॉलम को जाओ एवं एठारे तुम्हें टाइप कर डिविजन जो भाई वीडियो रे देखा जाइछि। एबे E1 कॉलम को आसी समान चिन्ह दियो तापर एटारे डिविजन पई जो फॉर्मूला रहिछि एरे टाइप कर क्वेश्चन एबळी बापर एठे टाइप कर तापर शिफ्ट एवं 9 बटन को व्यवहार करी तुम्हें ब्रैकेट आरंभ कर एवं तापर हरण करिया पई जो थिरु हरण करिया पई चाहुछु अर्थात ये टोटल अमाउंट को प्रथमे सिलेक्ट कर या परे जहाँ को हमें हरण करिया पई चाहुछु ता देबा पई प्रथमे तुम्हें सेमी कॉलन दियो एवं तापर एठारे तुम्हें क्वांटिटी को सिलेक्ट कर तापर शिफ्ट एवं जीरो बटन को प्रेस करी ब्रैकेट को शेष कर या परे गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। यह द्वारा तुम्हें देखि पारिबो एठारे गोटे वैल्यू आसी जिवो एई भली भाबरे तुम्हें डिविजन रो व्यवहार करी पारिबो। एबे तुम्हारा माउस किंबा टचपैड व्यवहार करी कर्सर को एठार को आनी यार बाम बटन को दबाई रखी तल को टाण जो भली वीडियो रे देखा जाइछि या द्वारा अन्य सेल गुड़िक वैल्यू गुड़िक आसी जिवो जो भली वीडियो रे देखा जाइछि। आमे आजिरो क्लास एही ठारे शेष करिबा तेबे जाओ तुम्हें तुम्हारो फाइल को बंद कर एवं तापरे तुम्हारो कंप्यूटर को सठिक भावरे बंद कर। आजिरो क्लास रे तुम्हें फॉर्मेटिंग टूल बार रो किछि ऑप्शन गुड़िक विषय रे सिखिलो जेमिति कि फॉन्ट नेम फॉन्ट साइज बोल्ड इटालिक अंडरलाइन अलाइनमेंट बॉर्डर एवं फॉन्ट कलर एवं शेषरे तुम्हें सम मल्टीप्लाय सबट्राक्ट एवं डिविजन फॉर्मूला गुड़िकर अभ्यास कल। कंप्यूटर शिक्षा को सहयोग करिछंती